हमने माइक परचेज कर लिया है, आपको अभी मार्केट में दिखाया कि माइक परचेज करते हैं तो इसमें हम रिव्यू दिखाते हैं आपको, तो नजदीक है थोड़ा। जाओ जाओ भैया, हाथ टूटा है तुम्हारा, जल्दी जाओ। जाम में चलाने का मतलब है कीचड़ में चलाना। हम लोग आ गए नाका गाइस, और यहाँ पे देखते हैं हम लोग का सामान मिलता है कि नहीं मिलता है। अलग ही अपने धुन में कोई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सरकार की सड़क है, बाप की सड़क समझ के चल रहे हैं सब। यहाँ पर देखते हैं मिलेगा कि नहीं मेरे मतलब का सामान। यहाँ पर नाका इंडोला है। ये मोबाइल की कोई भी रिपेयरिंग हो यहाँ पे चुटकियों में सॉल्व कर देते हैं, और उससे ज़्यादा पैसा भी तो ले लेते हैं। मतलब मोबाइल के लिए मार्केट बहुत बड़ी है, यहाँ सारे काम हो जाते हैं। वेट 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 वेट, यहाँ देखते हैं किसी के पास मिल जाए शायद मेरे मतलब की चीज़। गाइस हम लोग नाका इंडोला पहुंच गए हैं भाई की शॉप पे, और हम लोग माइक ले रहे हैं भाई। ये भाई की माइक है। बस बोले लाइक करें, सब्सक्राइब करें। देखते हैं आगे इसका व्यू क्या होता है। थैंक यू। सामान ले लिया गाइस और निकल चुके हम लोग घर की तरफ। अभी एक लड़का बोला था भाई हेलमेट आपका बहुत अच्छा है, तो मैंने उससे बोला हेलमेट दो ही जगह लगाया जाता है, एक जो अभी मैं पहना हूँ, दूसरा समझ गए होंगे आप। बचाव के लिए दो हेलमेट ज़रूरी होते हैं। मेरे दोस्त का तो जो सामान लेने आया था वो उसको मिल गया और मेरा नहीं मिला। बैक टू होम, घर चलते हैं। काफ़ी गर्मी है यार। मैं एक तो जैकेट पहन के आ गया, सुबह अंदर से पसीना पसीना हो गया। रैपिडो करो और 15% डिस्काउंट। आंटी देख रही थी जो अंदर बैठी थी, कह रही थी क्या लग रहा है, कट जाए रास्ते। ये रास्ता बहुत बेकार है, यहाँ पर एक डाइवर्जन देना चाहिए। एकदम अचानक से गाड़ी मोड़ दो, पचाला सीधे पहुँच गए। ये अब मिली है थोड़ी उंगलियों को राहत, दबाते दबाते क्लच। हालत खराब हो गई। वो अब यहाँ से 14 किलोमीटर लगेगा बस पहुँचने में। सीधे घर पहुँच के नहा धो के फिर मम्मी को बुआ के घर छोड़ने जाना है। बुआ के घर पे फंक्शन है, फिर घर में कोई नहीं रहेगा। फिर मैं रजाई ओढ़ के लैपटॉप लेके oh my God! Wow! समझ रहे हो ना, गाना सुनूंगा, वीडियो एडिटिंग करूंगा। चालाक हो रहे हो तुम लोग, तुरंत ही गलत सोच लेते हो क्या करेंगे। तो भाई भसेड़ देख लो, एक तरफ नाला और एक तरफ जाम। आदमी जाए तो जाए किधर से। वो तो अपना देखो जुगाड़ लगा के निकल गया किनारे किनारे, ये देखो। और हम एक तो इतनी पतली सड़क, ऊपर से पानी, ब्रेक मार दो तो सीधे याद आ जाए नानी। मतलब फिसल ही जाए। क्या सड़क काम भी नहीं कर रहे हैं, ये काम ही करेंगे लोग। निकाल लाया है ये दोस्त, जुगाड़ू इंसान है ये। मौत को टक्कर से छू के वापिस आ गया, वरना जो उधर गया है तो गिर के ही आया है। लो फिर से मवैया। अरे रे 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 बेटा,
मवैया। दिल ने ये कहा है दिल से मोहब्बत हो गई है तुमसे। ये उम्र चली गई हम लोगों की मोहब्बत वाली। अब है काम धंधा करो, पैसा कमाओ, पैसा, मोटी चैन मोटा पैसा भैया। भरा है मैंने रेस हूँ। बचपन की आदत जाएगी नहीं, हूँ करने वाली हूँ। टेढ़ी पुड़िया। हाँ उधर ही जाएंगे चाचा। रैपिडो करो टिंग टोंग। हाँ भैया चाहिए गाड़ी ये वाली। अंधेरा कायम रहे। अली बाबा की गुफा में घुस गए। अली बाबा 40 चोर। क्योंकि अंधेरा है, बढ़ा ले उजेला कायम हो। चिकन डैडी सूप, पीछे इतना बढ़िया सूप बनाता है भाई। ये रहा चिकन डैडी सूप भाई, पी लीजिए। वो रहा, मज़ा आ जाएगा। पूरी नसें खुल जाएंगी जितनी ब्लॉक होंगे। बहुत बढ़िया बनाता है भाई। अभी आगे हम लोग चंदननगर मार्केट, लड़कियों का बिग बाज़ार। माता पिता का आशीर्वाद, वेल डन। ऐसे ही मम्मी पापा को अपने मानते रहो, उनकी देखभाल करो, आदर सम्मान करो। यही सनातियों का धर्म है। आइए घूमिए। लखनऊ में एक से एक चीज़ें घूमने वाली। घूमते रहिए, फिरते रहिए, फिर घर पे जाइए लात घुसे खाइए घर वालों से। कहाँ गए थे, क्या करने गए थे। नशे में है भारत का विकास, सबका विकास। ये बन रहा है समोसे के लिए आलू आलू आलू। बिरयानी खाएंगे, लगी है बहुत तेज भूख। बहुत बढ़िया टेस्टी खाना, साथ में पूरा खा लूँगा। भैया बिरयानी हम लोगों ने खा ली है, पेट भर गया है और हम लोग जाते हैं अब घर की ओर। हमने माइक परचेस कर लिया है। आपको अभी मार्केट में दिखाया कि माइक परचेस करते हैं, तो इसमें हम रिव्यू दिखाते हैं आपको। नज़दीक है थोड़ा। ये हमने माइक परचेस किया K8 का, जिसको सभी ब्लॉगर यूज़ करते हैं। ये हमारा डोंगर है जो टाइप-C में लगता है, एंड्रॉयड वो आईफोन भी यूज़ कर सकते हैं। और ये हमारा माइक्रो है जिसको हम अभी यूज़ करके दिखाते हैं आपको। और देखते हैं इसमें क्या क्या निकलता है। ये हमारा छोटा सा डेटा केबल है जिसको हम ब्लूटूथ को चार्ज करने के लिए यूज़ करते हैं। और हेलमेट दिखाते हैं आपको। ये हमारा हेलमेट है, आप देख सकते हैं। अभी हेलमेट में हम नॉर्मल ईयरफोन लगा रखे हैं, तो इसको हम हटा देंगे नॉर्मल ईयरफोन को। ये हमारे हेलमेट में ईयरफोन लगा है, आप देख सकते हैं कैसे ईयरफोन लगा है। इसमें वायर ज़्यादा है इसलिए हमने माइक ले लिया, क्योंकि इससे आवाज़ भी सही नहीं आती है, नॉइस ज़्यादा आती है इसमें। चलिए हटाते हैं इसको, ईयरफोन को। हम माइक अपना इंस्टॉल करते हैं। तो फाइनली हमने ईयरफोन हटा दिया इससे, ब्लूटूथ से अपने हेलमेट से। ये देख सकते हैं ईयरफोन लगा था यूबोन का, जिससे हमारा बहुत ज़्यादा आता था और वॉइस ज़्यादा नहीं आता था। ये हमारा माउंट है, माउंट तो सही है हमारा, माउंट से कोई इशू नहीं है। अब इसमें हम माइक इंस्टॉल करते हैं। इसका तो कोई यूज नहीं है हमारे पास, क्योंकि आईफोन है नहीं हमारे पास। अब इसको ऑन करेंगे, यहाँ से ऑन कर देंगे।
ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ऑन हो चुका है हमारा ये माइक। अब माइक को हम यहाँ पर इंस्टॉल कर देते हैं। तो फाइनली हमने इंस्टॉल कर दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पर माइक लगा दिया हमने, जूम करके दिखा सकते हैं यहाँ पर। और अभी हम इसकी वॉइस आपको सुनाते हैं कैसी आती है। ये हेडफोन कर दिया, बंद कर दो। ये साइड में करते हैं बॉक्स और ईयरफोन, क्योंकि इसका भी हमको काम नहीं हुई। और हमने इसमें इंस्टॉल कर दिया है माइक को हेलमेट में, आप देख सकते हैं। अब इसकी हम आवाज़ सुनाते हैं आपको कैसी आवाज़ आती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स हमने हेलमेट पहन लिया है और आपको आवाज़ तो पता होगा कैसी आ रही है। आप चेक कर सकते हैं आवाज़ कैसी आ रही है। हमारी नॉइस ज़्यादा आ नहीं रही है, आवाज़ क्लियर ही आ रही है आपको।